ये आईबॉल का कैबिनेट है और आईबॉल का कैबिनेट में i5 कंप्यूटर का असेंबल करके आज दिखाएंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है आज का वीडियो, तो आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, मज़ा आ जाएगा आपको वीडियो देख के। ये आईबॉल का कैबिनेट को पहले ओपन करते हैं। ये है आईबॉल का कैबिनेट, देखिए कितना स्ट्रॉन्ग होता है। अगर कंप्यूटर असेंबल करना है तो जनरली आईबॉल का ही देना चाहिए, क्योंकि बाकी जो असेंबल कंप्यूटर का कैबिनेट होता है काफ़ी वीक होता है, ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग आपको कैबिनेट मिल जाएगा आईबॉल। देखिए मैंने आज आईबॉल का एक असेंबल करके दिखाते हैं, पहले ओपन कर लेते हैं। स्ट्रॉन्ग कैबिनेट मिल जाएगा आपको। इसका लुक्स देख सकते हैं, इसका लुक्स भी काफ़ी अच्छा है। ये हो गया कैबिनेट। यहाँ पे आप लोग देखिए पावर स्विच है, रीसेट है, डीवीडी राइटर के लिए है, यूएसबी दिया हुआ एंड फ्रंट जो है कि हेडफोन एंड माइक के लिए दिया हुआ है। तो लुक्स वाइज बहुत ही अच्छा, बहुत ही ब्यूटीफुल लुक्स है इसका, और बॉडी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। बॉडी में जान है। आप लोग अगर कंप्यूटर असेंबल करना चाहेंगे तो ज़रूर एक बार आईबॉल का लीजिएगा, कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग है ये हो गया। इसमें सिस्टम कवर में भी फैन मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं इसमें भी कैबिनेट पे फैन है और एसएमपीएस इसके साथ बिल्ट है, और काफ़ी स्क्रू इसमें दिया हुआ है। इसके साथ स्क्रू को निकाल लेते हैं। स्क्रू साथ में इसको ग्रिप दिया हुआ है नीचे में लगाने के लिए। तो ये सब है, प्लस एक माइक है एंड इसको है कुछ, इसलिए इसको पावर कॉर्ड दिया हुआ है, इसको भी निकाल दें। ये सारा कनेक्टर है आपका यूएसबी का हो गया, एंड पैनल का जितना सारा स्विच वगैरह, पावर एलईडी, इंडेक्स एलईडी, सारी चीज़ दिया हुआ है। यूएसबी दिया हुआ है एंड माइक के दिया हुआ है, माइक एंड हेडफोन। ये कैबिनेट का फैन को इसको लगा सकते हैं। और ये देखिए कितना स्ट्रॉन्ग कैबिनेट है, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग कैबिनेट है। इसमें अभी हमको क्या क्या करना है, ये देखिए मेरा लेफ्ट ईयर का मदरबोर्ड, ये i5 बोर्ड है G61 में मैंने सेकंड जनरेशन i5 प्रोसेसर ऑलरेडी लगा दी है। ये जो है इंटेल का फैन लगा है, इसके नीचे में आप लोग देख सकते हैं, इसको मैंने लगा दिए हैं, टेस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं। इसको बहुत इजीली फिट हो जाएगा, ये फिट कर दिए। ये मदरबोर्ड है, इसमें अभी रैम लगाना है। मदरबोर्ड पे ऑलरेडी हम सीपीयू लगा दिए हैं, ये फैन लग गया है, और रैम इसमें डॉल6 का एक रैम लगाता है। इसमें आप लोग 16 GB तक रैम यूज लगा सकते हैं। इसमें हम फिलहाल 4 GB रैम लगा के सिस्टम को रेडी करते हैं। DDR3 है। जो रैम है इसको ग्रिप में दोनों साइड को इसे निकाल के पहले बैठा लेना होगा, दोनों साइड पकड़ के पुश कर देना है। ये बोर्ड मेरा फिट हो गया है। अब इसके साथ ये जो है इसका कवर है, ये कवर आप लोग लगा सकते हैं। तो पहले इसको इसमें कैबिनेट पे फिट कर देते हैं। ये हो गया। अब इसको बैठाते हैं।
बस बैठ गया। अब स्क्रू लेते हैं, 4 स्क्रू लगा देंगे इसमें। हाँ, बस स्क्रू लगा देते हैं अभी। यहाँ पे मदरबोर्ड पे 4 स्क्रू या 6 स्क्रू लगा देंगे। आप लोग देख सकते हैं स्क्रू को लगा रहे हैं इसमें, लोग लगा सकते हैं। हाँ देखिए यहाँ पे मैंने लगा दिए। इस कर्नाल में भी लगा देते हैं। बहुत आसानी से आप लोग लगा सकते हैं स्क्रू। 4 कोना में 4 इसलिए जरूरी है ताकि वो बोर्ड हिले नहीं। काफ़ी टाइट हो चुका, मैंने चेक करके देख लिया है। बस यही SMPS का पावर कनेक्टर सब। तो पावर कनेक्टर सब को ओपन करते हैं। देखिए ये 24+4 SMPS का पावर कनेक्टर है। देखिए डायरेक्ट इसमें मदरबोर्ड पे पावर 24 वाला को मैं डालती हूँ मदरबोर्ड पे। और एक्स्ट्रा जो 4 पिन है उसको CPU पावर के लिए जो है उसको भी कनेक्ट कर देते हैं। उसके बाद ये सब को थोड़ा ड्रेसिंग कर देंगे अच्छा से, बढ़िया से ड्रेसिंग करके रखेंगे। हाँ देख सकते हैं आप लोग। बस ये जो है उसको लगा दिए। अब ये जो है एक हार्ड डिस्क के लिए लगा दूंगा पावर, ठीक है। और सिस्टम फैन के लिए भी, सिस्टम फैन के साथ और कैबिनेट फैन और कनेक्टर लगा दिए। और ये हो गया अपना ऑडियो जैक के लिए, ऑडियो एंड USB। उसके लिए यहाँ पे दिया हुआ देखिए वाइट कलर का, आप देख सकते हैं। इसके साथ ही सेम कनेक्टर जैसा है उस टाइप का, इसको पुश कर दिए। देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे जो है USB ऑलरेडी कनेक्ट कर चुके हैं। अब ये जो है इसका कनेक्ट कर रहे हैं सेकंड USB। 2 USB हो गया एंड ऑडियो जैक के साथ जो USB था एक तो कनेक्ट कर दिया, जिसमें फ्रंट पैनल पे जो था। और ये जो देख रहे हैं ये सारा पावर स्विच है, हार्ड डिस्क LED एंड पावर LED इस और रीसेट, ये चारों को यहाँ पे कनेक्ट कर रहे हैं। इसका एक पैनल है, आप लोग देख सकते हैं पैनल, ठीक है। वो आप कनेक्ट करेंगे। और ये जो दिख रहे हैं अभी आपको SSD कार्ड है C100 Hikvision का SSD, इसमें 3 इयर्स का वारंटी मिलता है। ऐसे SSD लगाने के बाद कंप्यूटर का स्पीड जो है करीबन 10 गुना स्पीड बढ़ जाता है। तो आप लोग अगर आपका कंप्यूटर में SSD यूज़ करना चाहते हैं तो यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा चीज़ है। इसमें विंडोज़ 8, विंडोज़ 10 या विंडोज़ 7 काफ़ी कम समय पे इंस्टॉल होता है एंड सिस्टम का जो स्टार्टअप है और वर्किंग प्रोसेस है काफ़ी फास्ट हो जाता है। चलिए इसको हम फिक्स करते हैं पहले SSD को। तो देखिए हम इसको कैबिनेट पे फिक्स इस टाइप का करेंगे ताकि वो हिले नहीं। काफ़ी हल्का में है वो, कोई दिक्कत नहीं, कहीं भी उसको हैंग करके रख सकते हैं। इसको पहले तो हम यह इसकी जगह पे कनेक्ट कर दिए। अब देखिए इसको दो स्क्रू से फिक्स करके फिर उसको कनेक्ट करते हैं हार्ड डिस्क। देखिए हार्ड डिस्क के लिए पावर कनेक्टर भी डालें और SATA डेटा केबल भी डाल दिए, दोनों कनेक्ट कर दिए। आप उसको दूसरा छोर जो है उसको मदरबोर्ड पे कनेक्ट कर दें। मदरबोर्ड पे कनेक्ट कर दिए। देख सकते हैं आप लोग कितने इजीली आप लोग अपना डेस्कटॉप असेंबल कर सकते हो SSD के साथ। SSD के साथ सिस्टम i5 क्या है, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग सिस्टम बनने वाला है। इसमें आप ग्राफिक्स कार्ड भी लगा सकते हैं, फुल्ली गेमिंग लैपटॉप बन सकता है i5 में, अभी बहुत ही कम खर्च में। तो ये जो असेंबल कर रहे हैं काफ़ी सस्ता में i5 सिस्टम के साथ, जो आप लोग देख सकते हैं 3 इयर्स वारंटी के साथ Hikvision का SSD कार्ड के साथ बना रहा सिस्टम। ये जो है SSD आप लोग यूज करने से आप लोग को फर्क पता चलेगा। इतना पावरफुल एंड इतना फास्ट सिस्टम बन जाता है कि क्या बोले।
आपको बहुत ही कम समय पे आप लोग इंस्टॉल कर सकते हैं इसको। मैंने ट्राई देखे हैं 10 से 12 मिनट के अंदर में विंडोज 10 कम्प्लीटली इंस्टॉल्ड हो जाता है इस SSD में। देखिए आप लोग देख सकते हैं। इसको थोड़ा ड्रेसिंग कर देते हैं ताकि देखने में थोड़ा अच्छा लगे और फैन में जाके डिस्टर्ब ना करे। एक्चुअली कनेक्टर अगर फैन पे चल जाएगा तो मे भी फैन ऑफ हो जाए, और फैन ऑफ हो जाने से फिर सिस्टम गर्म ओवर हीट होके सिस्टम शटडाउन भी या रिस्टार्ट ले सकता है। इसलिए थोड़ा ड्रेसिंग कर देना चाहिए प्रॉपरली ताकि फैन में नहीं जाए और कहीं कहीं डिस्टर्ब ना करे। तो इसको काफ़ी अच्छा से थोड़ा ध्यान देना होगा ताकि कोई डिस्टर्ब ना करे। यही सब देखना पड़ता है। ये असेंबल आप लोग इजीली कर सकते हैं। आप लोग भी अपना अपना कंप्यूटर का असेंबल खुद कर सकते हैं मेरा वीडियो देख के। तो देखिए अगर आप लोग को असेंबल कंप्यूटर चाहिए तो कैबिनेट में तो हम बोलेंगे आप लोग आईबॉल का लीजिएगा, क्योंकि आईबॉल का कैबिनेट आप लोग देख सकते हैं कितना स्ट्रॉन्ग के साथ चारों तरफ फैन के साथ व्यवस्था किया हुआ है। सिस्टम फैन भी है एंड कवर फैन के साथ भी है। तो देखने में भी बहुत ही अच्छा है, वेरी नाइस एंड स्ट्रॉन्गनेस भी बहुत स्ट्रॉन्ग है ये। और इसका पावर स्विच एंड पावर LED काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। तो आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा से मेरे ही करीबन कंप्लीट होने जा रहा है। बस सभी चीज़ को एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने USB का भी कनेक्ट कर दिए, USB कनेक्ट कर दिए एंड ऑडियो जैक USB एंड हेडफोन का जो पोर्ट था वो भी कनेक्ट कर दिया। ये हो गया। और बैक साइड कैबिनेट में देख सकते हैं बूस दिख रहा है, गोल टाइप का जो दिख रहा है ये सब बूस है। तो इसको बस उठा के हाँ इसको चिपका सकते हैं बैक साइड में, ताकि बूस को कैबिनेट को हाँ जमीन से थोड़ा ऊपर में रखें। नहीं तो जमीन में रहता पानी में नहीं या कुछ भी आने से एक्चुअली खराब हो सकता है, इसलिए मैंने बूस लगा दिया। तो देखिए ये कैबिनेट के साथ ही दिया रहता है ये बूस। तो ये बूस लगा के और सिस्टम को काफ़ी अच्छा बनाया है। तो इस प्रकार मेरा यहाँ पे असेंबल कंप्लीट हो गया। अभी देखिए असेंबल के बाद आप लोग को विंडोज इंस्टॉलेशन भी बताएंगे, तो मेरे चैनल पे बने रहिए। और रिक्वेस्ट आप लोग का, अगर मेरे चैनल पे आप लोग फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो काइंडली लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए अब ये सिस्टम मेरा कंप्लीट हो गया। अब इसको मॉनिटर के साथ कनेक्ट करता है। देखिए पावर स्विच को यहाँ पे पावर स्विच को ऑन किए, ठीक है, मैंने शॉर्ट करके यहाँ पे ऑन किए, बाद में उसको स्विच ऑन करेंगे। देखिए यहाँ पे मेरा सिस्टम ऑन हो गया। इसका मतलब मेरा जो सिस्टम असेंबल करने का प्रोसेस था वो मेरा सक्सेस हो गया है। तो देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सिस्टम मेरा स्टार्टअप आ गया। यहाँ पे कुछ विंडोज हाँ इंस्टॉल नहीं था इसलिए उस टाइप का दिख रहा था। अभी देखिए ये जो है स्विच कनेक्ट कर देते हैं। मैंने पावर स्विच को पहले कनेक्ट कर देते हैं। जिधर पावर स्विच रहेगा यहाँ पे पैनल पे लिखा रहेगा साइड में, तो उसको पढ़ के भी आप लोग यहाँ पे ये सारे कनेक्ट कर सकते हैं। और ये देखिए जनरली पावर स्विच का अपोजिट में आपका रीसेट स्विच होगा, तो ध्यान रखिएगा जिधर जहाँ पे पावर स्विच लगाए हैं उसके जस्ट अपोजिट में रीसेट लगाइएगा। पावर स्विच, पावर LED एंड HDD LED ये दोनों को कनेक्ट कर देते हैं इसी में। सामने में हाँ पावर हार्ड डिस्क LED और साइड में जो है कि पावर LED को भी कनेक्ट कर देंगे। तो मेरे यहाँ पे असेंबल मेरा कंप्लीट हो जाएगा। ये मेरा लग गया है। और दो तो हाँ ये वाला भी लगा देते हैं, हार्ड डिस्क LED वाला को पावर LED भी लगा दिए यहाँ पे। तो देख सकते हैं कंप्लीट हो गया। आप देखिए पावर स्विच को ऑन यहाँ पे प्रेस किए, पावर स्विच से ऑन हो गया। इधर देखते हैं हाँ फैन मेरा चल रहा है, लाइट भी चल रहा है बोर्ड पे। बस सिस्टम में भी आ चुका है। तो ये मेरा यहाँ पे ये कंप्लीट हो गया। चलिए पेन ड्राइव डाल के आओ विंडोज इंस्टॉल करते हैं। यहाँ पे विंडोज 10 इंस्टॉल करेंगे। देखिए को डिलीट मार दिए, अब विंडोज स्टार्टअप होना स्टार्ट हो गया। बहुत ही कम टाइम पे करीबन 10 से 12 मिनट के अंदर पे आप लोग का ये कंप्लीट हो जाएगा। बस बने रहिए और 2 से 4 मिनट आपका सिस्टम कंप्लीट हो जाएगा। आप लोग को दिखाएंगे कि कितना फास्ट इंस्टॉल होता है। जनरली नॉर्मल जो हार्ड डिस्क होता है उसमें काफ़ी टाइम यहाँ पे लगता है। यहाँ पे देखिए उतना फास्ट होगा। यहाँ पे
सिस्टम की कोई दिक्कत नहीं, यहाँ इंस्टॉल नाउ कर दिए हैं। हाँ, अब ये जो है देख सकते हैं, इसको इंस्टॉल कर रहे हैं। अब इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, एक्सेप्ट करके नेक्स्ट कर देते हैं। कस्टमाइज में देखिए 240 GB का मेरा SSD कार्ड है। ये SSD नॉर्मल हार्ड डिस्क से बहुत फास्ट होता है। नॉर्मली मैंने चेक किया है, अगर DDR2 बोर्ड भी होता है उसमें SSD कार्ड लगाते हैं तो सिस्टम का परफॉर्मेंस काफ़ी फास्ट हो जाता है। डुअल कोर या कोर 2 DU का भी जो सिस्टम होता है, आपको पता नहीं चलेगा कि i3 या i5 यूज़ कर रहे हैं। इतना फास्ट लगेगा आपको वर्किंग में, काफ़ी फास्ट स्टार्टअप होगा, प्रोग्राम रेस्पॉन्स भी काफ़ी फास्ट होता है। तो आप लोग ट्राई करके देख सकते हैं SSD लगा के। अगर सिस्टम अपग्रेड करना है तो मैं कहूँगा आप लोग को कि आप लोग SSD यूज़ करिए। नॉर्मल हार्ड डिस्क, सीगेट या जो भी हो, ये सबसे बेटर परफॉर्मेंस दे रहा है अभी SSD। तो मैं चाहूँगा आप लोग भी SSD यूज़ करें। मैं कोई SSD की ये नहीं कर रहा, बट मेरा अपना एक्सपीरियंस है आप लोग को बता रहे हैं कि अगर आपको अपना कंप्यूटर फास्ट रखना है या करवाना चाहते हैं तो आप लोग जरूर SSD के बारे में सोचिए एक बार। थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा है बट बहुत ही अच्छा है, और SSD अभी काफ़ी 3 इयर्स वारंटी के साथ मिल रहा है। तो देखिए मेरा वो कंप्लीट हो गया विंडोज, अब रिस्टार्ट ले लिया है, तो ये मेरा अभी 1 मिनट के अंदर में कंप्लीट हो जाएगा। देखिए अब विंडोज आ रहा है, तो आप लोग देख सकते हैं ये यहाँ पे कितना जल्दी फास्ट काम कर रहा है। और ये देखिए गेटिंग रेडी में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगे। नॉर्मली यहाँ पे काफ़ी टाइम लगता है नॉर्मल हार्ड डिस्क में। और आप लोग देख सकते हैं कितना तेज होने वाला है। देखिए जस्ट अ मोमेंट, वहाँ रेडी वाला वर्किंग कंप्लीट होकर जस्ट अ मोमेंट आ चुका है, तो यहाँ भी ज़्यादा टाइम नहीं लेने वाला है। अब टोटल विदाउट स्किप में मैंने ये वीडियो बनाया है आप लोग के लिए, दिखाने के लिए कितना फास्ट विंडोज इंस्टॉल होता है। तो आप लोग देख सकते हैं, देखिए जस्ट अ मोमेंट यहाँ कंप्लीट हो गया। यहाँ पर चलिए इंडिया, यस मिल गया इंडिया। अब जस्ट अ मोमेंट आप कंप्लीट हो जाएगा। US कीबोर्ड कर ले लेते हैं, US ये इंडिया ले लेते हैं, इंग्लिश इंडिया। अब नेक्स्ट कर देते हैं, ये देखिए स्किप कर देते हैं, अभी नहीं चाहिए। नेटवर्क का कनेक्ट टू नेटवर्क में, तो लेटर कर देता हूँ, कनेक्टेड लेटर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। चलिए तो फ्रेंड्स, मेरा असेंबल सिस्टम कैसा लगा, और मेरा असेंबल सिस्टम देखिए, अगर आप लोग भी अपना सिस्टम असेंबल करना चाहते हैं इस टाइप का हायर कॉन्फ़िगरेशन में एंड बेटर परफॉर्मेंस वाला सिस्टम, तो आप लोग कर सकते हैं। और वीडियो अगर पसंद है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा, और चैनल पर न्यू है तो काइंडली सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आप लोग के लिए और नई नई वीडियो लाते रहें। चलिए यहाँ पे जो भी सेटिंग्स है ओके कर दीजिए। विंडोज इंस्टॉलेशन करना तो आप लोग का आता ही है, अगर नहीं आता तो मेरा प्रीवियसली ऑलरेडी वीडियो दिया हुआ है, जहाँ पे आप लोग विंडोज 10 विंडोज 7 इंस्टॉलेशन के बारे में बताया गया है, कैसे करके इंस्टॉल किया जाता है। तो आप लोग देख के कर सकते हैं, अपना इंस्टॉलेशन सीख सकते हैं। तो यहाँ पे भी आप लोग को जस्ट बता ही दिए हैं। तो विंडोज 10 यहाँ पे इंस्टॉल करना बहुत आसान हो जाता है SSD के चलते एंड i5 सिस्टम के चलते, i5 PC। तो कंट्री बने रही है ऑलमोस्ट तैयार, अभी बेस्ट ऑफ आने वाला है, ऑलमोस्ट तैयार। यही देखें आ गया। अब इस सिस्टम पर रिबूट भी करोगे तो फ्यू सेकंड के अंदर में आपका सिस्टम रिबूट हो जाएगा। तो चलिए आज यही आप कंप्लीट खत्म करते हैं, और फिर मिलते हैं एक नया वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर।